आज मेरे हाथ से फार्मी बटेर उड़ने वाला था कि मैंने उसको पकड़ लिया। हुआ कुछ कि आज सुबह सुबह के टाइम हम अपने पेट्स को मेडिसिन और डाइट डालने के लिए आए तो हमने देखा कि आज एक दफा फिर हमारे ऑस्ट्रेलियन पैरेट मरे हुए थे। ऑस्ट्रेलियन पैरेट को हम मेडिसिन वगैरह भी पिला रहे हैं और फिर भी पता नहीं किस वजह से मर रहे हैं। अगर आप दोस्तों को कोई मेडिसिन पता है तो लाजमी कमेंट्स में बताना। हमारे पास एक पेयर फार्मी बटेर का भी है, वो भी हमने पेट हाउस में रखा है, तो अभी चेक करें यार। ये उड़ने वाला था तो गब्बर साहब को मैंने कहा कि यार इसको दोबारा पकड़ के नहीं देना, तो अभी चेक करें यार। ये वाला भी काफी ज्यादा बीमार है, तो आप दोस्तों ने इसके लिए दुआ करनी है कि ये जल्दी जल्दी ठीक हो जाए।